ये तो हम जानते हैं, ये इलेक्ट्रोड है। सेकंड दो डिजिट 70 टेंसाइल स्ट्रेंथ है। थर्ड डिजिट वेल्डिंग पोजीशन 8 डिनोट करता है फ्लक्स कोटिंग प्रॉपर्टी। लेकिन इलेक्ट्रोड 7018H4R क्या होता है, चलिए जानते हैं। H4 मतलब वेल्डिंग में हाइड्रोजन कंटेंट का संभावना कितना है, लेस देन 4 ml पर 100 ग्राम। लास्ट R का मतलब है सचनशील मॉइस्चर टेस्ट का आवश्यकता है, इसीलिए हम ओवन का यूज करते हैं।